हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। अभी हम लोग आ गए हैं काम पे। देख सकते हैं हमारी जेसीबी लेके इधर हमारा काम होगा। इधर मिट्टी लोडिंग हो गई हमारी ट्रैक्टर से। तो चलो फटाफट से काम पे लग जाते हैं। हमारी वीडियो में बने रहिए। फाइनली जो है हमारा काम जो है स्टार्ट हो चुका है। देख सकते हो मिट्टी जो है ट्रैक्टर में लोड होना चालू हो गया है।